गुड मॉर्निंग। तो देखो यहाँ पे हम कटोरी लेके बैठे हैं और आज हम कुछ कफ निकालने वाले हैं। पता नहीं, ऐसा लग रहा है कि कफ है। अब देखते हैं, ट्राई करते हैं। मोटा वाला बहुत कफ है। पूरा मोटा कफ निकल रहा है गाइस। देख सकते हो इतना कफ जमा हो गया है। देखो इतना कफ हुआ है गाइस। बस इतना ही निकला। अभी कफ खत्म हो गया, खाली सूखा सूखा खांसी है, इसीलिए तो गाइस इतना ही निकाले। तो चलो आप लोग को जूम करके दिखा देती हूँ इतना कफ मैं निकाल पाई हूँ। ये देखो, कफ सब खाना है। देखिए हो